नमस्ते गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल टिप्स बाय सीमा। आज मैं आपको बताने वाली हूँ सिंपल घरेलू उपचार सर्दी और खांसी के लिए। जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन में ये लौंग है और ये शहद है। इससे मैं आपको कुछ उपाय बता रही हूँ। अब एक छोटा पैन लेकर इसे हमें भून लेना है जब तक ये चटकने न लगे। अब ये पूरी तरीके से भून चुका है। अब इसे मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ। अब ये भून चुका है, इसे मैंने भून लिया है अच्छी तरीके से। अब इसको थोड़ा सा पाउडर होने तक इसको कूट लेना है। अब ये पूरी तरीके से पीस चुका है। अब आप इसे चम्मच से निकाल लीजिए। पाउडर ऐसा है, पूरा निकाल लीजिए और इसे शहद में अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसे आप अच्छी तरह से मिक्स करके आप इसे बोतल में रख लीजिए। स्टोर भी कर सकते हैं इसे, या फिर आप ऐसे ही दिन में 3 बार छोटा चम्मच इतना भी लेंगे। आपको किसी भी तरह की खांसी होगी, आपको बहुत आराम मिलेगा इससे आपको, और आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी रहेगी। थैंक यू गाइज। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसके लिए आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। स्टे सेफ, स्टे हैप्पी।